मोस्ट लोग इंडियन रेलवे का इस्तेमाल करते होंगे, लेकिन क्या आप लोगों को पता है डेली बेसिस के ऊपर 2.5 से 3 करोड़ लोग डेली ट्रैवल करते हैं इंडियन रेलवे के थ्रू। अगर हम बात करते हैं न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया और तंजानिया, इन 3 कंट्रीज़ की भी ना टोटल पॉपुलेशन इसके बराबर नहीं पहुंचती। तो आप इससे अंदाज़ा ला सकते हो हमारा इंडियन रेलवे का नेटवर्क कितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। आप लोगों ने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लेना, क्योंकि फ्यूचर में और भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो आने वाली है। शायद आप लोग मिस करना बिल्कुल भी पसंद ना करो।